हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल द मोबाइल नॉलेज में। आप सभी लोगों का मैं विशाल और दिल से स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का कोई भी टॉपिक वाला वीडियो नहीं है। आज का जो वीडियो है अनबॉक्सिंग वाला है। जी हाँ दोस्तों, इसका अनबॉक्सिंग है आज। अनबॉक्सिंग इसका हम लोग किए हैं और पूरा वीडियो देखने के लिए जल्दी से एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए। तो इसी तरह से अमेजिंग वीडियो हम लोग लाते रहते हैं। और दोस्तों, अनबॉक्सिंग का वीडियो जब जब मैं कुछ भी नया प्रोडक्ट लूँगा आते रहेगा इस चैनल में। तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बगल के बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए। चलिए हम लोग स्क्रीन में चलते हैं और दिखलाते हैं इसका फुल अनबॉक्सिंग और रिव्यू, वो भी 10 दिनों के। चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, ये रहा हमारा कीबोर्ड। तो हम लोग इसे करते हैं सबसे पहले अनबॉक्सिंग। हम लोग एक बार मतलब निकाल के हम देख लिए थे कि प्रोडक्ट सही है या नहीं, ठीक है। तो ये रहा इसका बॉक्स तो ओवरऑल काफ़ी हद तक बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छा लग रहा है। और कंडीशन मतलब कि डैमेज नहीं हुआ था बॉक्स आने में। तो क्या हुआ है कि देखिए, हम लोग पहले इसे खोलते हैं। इसके सामने में आपको ये पहला तो वारंटी कार्ड या फिर कहा जाए तो मैनुअल कार्ड मिल जाता है। कार्ड को हम लोग कर दे रहे हैं पहले साइड में रखने के बाद यहाँ पे जो है एक्चुअल कीबोर्ड यहाँ पे देखने को मिल जाता है और कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो हम लोग इसका रेपर को, इसका प्लास्टिक को हटाते हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये कीबोर्ड को, और ये कीबोर्ड का मतलब इंटरफेस अच्छा लग रहा है। इसमें टोटल 106 कीज हैं, शायद मैंने गिना नहीं है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख दूंगा कितना की है, 106 की ही होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस की का जो मतलब मैं टैप करके देख रहा हूँ काफ़ी हद तक सही है। बैक में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है बहुत सारे नट बोल्ट्स के जो सेक्शंस होते हैं वो है। और यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है स्टैंड। जो स्टैंड है दोस्तों, ये इस तरह से आप इसे रख सकते हैं। मैं दिखलाता हूँ, एक मिनट। आप इस तरह से रख के इसमें मतलब कि एक डेस्क टाइप में बन जाता है, ठीक है। थोड़ा सा कर्व हो जाता है, तो ऐसे टाइपिंग करने में कुछ ज़्यादा ही मज़ा आता है। और दोस्तों, इसका जो टाइपिंग एक्सपीरियंस रहा है बहुत ही ज़्यादा लाजवाब है दोस्तों, काफ़ी हद तक सही है दोस्तों। और इसका 12 महीना का वारंटी जो है वो भी काफ़ी हद तक सही है। जी हाँ दोस्तों, ये चीप एंड बेस्ट में बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, आप इसे बाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आप एक बार इसका रिव्यू भी देख लीजिएगा। फ्लिपकार्ट में काफ़ी अच्छा रिव्यू है, काफ़ी अच्छा रेटिंग है इसका, इसीलिए मैंने इसे परचेस किया था। जी हाँ दोस्तों, मेरा कंप्यूटर का जो कीबोर्ड था वो ख़राब हो चुका था। तो दोस्तों, ओवरऑल मैं बतला देता हूँ आपको, आप इसे ले सकते हैं। काफ़ी हद तक अच्छा ही लग रहा है, ख़राब तो लग नहीं रहा है। और दोस्तों, ये जो कीबोर्ड है इसे मैं करीब 10 दिनों से मतलब कि टाइपिंग कर रहा हूँ इस कीबोर्ड में। बेस्ट है दोस्तों, काफ़ी अच्छा है। और लिंक रहता है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग वहां से जाके इसे इजीली परचेस कर सकते हैं। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों, कैसा लगा है आप सभी को ज़रूर बतलाइए। तो दोस्तों, 10 दिन कंप्लीट हो चुके हैं और इस कीबोर्ड ने अभी तक धोखा तो नहीं दिया है। प्लस दोस्तों, इसका जो की है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, उतना हार्ड नहीं है की, बहुत ही इजी स्टेप से ये मतलब कि वर्क कर रहा है। आवाज़ आप लोग सुन ही सक रहे हैं। तो दोस्तों, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है। ये मात्र मुझे 250 रुपये में पड़ा है फ्लिपकार्ट से। लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और दोस्तों, इसका जो मेन फीचर्स है दोस्तों, मेन फीचर्स ने मेन खूबी इसका जिसको देखकर मैंने इसे लिया है वो है इसका वारंटी नहीं, गारंटी साइड का याद नहीं है, बट था 12 महीना का गारंटी या वारंटी था इसका, ठीक है दोस्तों। 250 में मात्र, तो इससे अच्छा क्या चाहिए। ये जेब्रोनिक का कीबोर्ड दोस्तों, और काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार है। पीछे में आप देख सकते हैं यहाँ पे ये भी दिया हुआ है इसमें कि आप इसे खोलकर मतलब कि स्टैंड टाइप में बना सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो ओवरऑल मैं बतला देता हूँ आप लोगों को कि इसे लेना चाहिए या नहीं। तो मैं कहूँगा इसे आप लोग ले सकते हैं, अच्छा है दोस्तों। और बहुत ही ज़्यादा चीप एंड बेस्ट में दिया जाता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा सस्ता में है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी है, ले लीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं कल एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। और इसे आप लोग इजीली परचेस कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। लिंक रहता है डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहाँ से जाके इसे परचेस कर सकते हैं।